मुझे बहुत अच्छा लगा। बेटी रीयूनाइटेड हो गई हैं, वो वापिस एक दूसरे से मिल चुकी हैं। वो माँ जो 1971 के टाइम पे खो गई थी, आज उसे वापस अपनी बेटी मिली है जो बांग्लादेश में रहती हैं। यहाँ फेसबुक पोस्ट के थ्रू इनकी जो रीयूनियन है वो हुई है वापस, ये एक दूसरे से मिल सकी हैं और जुमे की रात को फ्लाइट से पाकिस्तान में मौजूद ये खातून जो एक बेटी की माँ है, जो बेटी जो है उनकी बांग्लादेश में रहती हैं, उनसे मिलने के लिए बांग्लादेश में पहुंच चुकी हैं और ये रीयूनाइटेड हो चुकी हैं। बहुत ज़्यादा जज्बाती किस्म के मनाजर 1971 पे, बहुत से लोग, बहुत से ख़ानदान, बहुत सी फैमिलीज एक दूसरे से बिछड़ गई। अब ये कैसे बिछड़ी एक दूसरे से और इनका वापस रीयूनियन कैसे हुआ है, बहुत ही जज्बाती किस्म के मनाजर अभी आप लोगों के साथ ये स्टोरी शेयर करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी, पाकिस्तानी माँ और बांग्लादेशी बेटी जो बांग्लादेश में पिछले 53 साल से रह रही हैं और 53 साल से ये माँ और बेटी एक दूसरे से बिछड़ चुकी थी, आज फाइनली मिल चुकी हैं। अभी ये रिपोर्ट देखें मेरे साथ आखिर तक, बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है। वीडियो देखने से पहले, मेरे चैनल पे आप लोग न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी लाइक करें। तो चलते हैं, देखते हैं वीडियो। ফেসবুক পাল্টে দিয়েছে কত মানুষের জীবনের গল্প, ফেসবুকে পরিচয়, তারপর কত আনন্দ, বেদনা, বিরহ, মিলনের পোস্ট ঘুরে বেড়ায় মানুষের ওয়ালে ওয়ালে। সেই সব পোস্ট কাউকে ঠেলে দিয়েছে দূরে, আবার কাউকে টেনে নিয়েছে কাছে। এবার ফেসবুকের পোস্টে এক মাকে ফিরে পেলেন তার মেয়েরা। 53 বছর পর মা মেয়ের সেই পুনর্মিলনের গল্প জানাচ্ছেন সহকর্মী মোহাম্মদ সোহাগ বিশ্বাস। मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरी बछिया ही मिले तो मुझे अच्छा नहीं लगे। तो हमारे दुजन के हर है ना, वो बेटी है और ये माँ थी ये पास एक बोन और एक बेटे चलो जो बहुत बड़ी चलो शे और ताके वो हर है से ये माँ ना था कि लेकिन योगों से है मानुष है एक मुझे जेट का कॉस्ट কত দুঃখ রকমের দুঃখ প্রকাশ করা যায় না। এক জীবনে এর থেকে বড় পাওয়া আর কি বা হতে পারে, এর থেকে দামি উপহার কজনার ভাগ্যে জোটে। যদিও এমন কঠিন বাস্তবতার মুখোমুখি কেউ হতে চাইবে না কখনোই। যেই মায়ের মায়াভরা মুখ ভুলিয়ে দেয় সন্তানের সব ক্লান্তি, সেই মা যদি হারিয়ে যায় অর্ধশত বছর ধরে, তবে কি করে সইবেন আপনি? হযরত শাহজালাল আন্তর্জাতিক বিমানবন্দর, যেখানে মা সন্তানকে কিংবা স্ত্রী স্বামীকে অশ্রুসিক্ত নয়নে বিদায় জানান। কিন্তু এবারের চিত্র একেবারে ভিন্ন। চোখে মুখে যে অশ্রু ঝরছে তা বিদায়ের নয় বরং প্রাপ্তির। এই কান্না আনন্দের, এই কান্না আপনজনকে ফিরে পাওয়ার। বাংলাদেশের মুক্তিযুদ্ধের সময় মেয়েকে হারিয়ে পাকিস্তান চলে গিয়েছিলেন মা চমনারা। দীর্ঘ প্রতীক্ষার পর মায়ের দেখা পেলেন উম্মে মুরসেলিনা। 53 বছর পর দেশে ফিরলেন চমনারা। শুক্রবার রাত 9টার কিছু আগে একটি ফ্লাইটে ঢাকার হযরত শাহজালাল আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে পা রাখেন তিনি। মাকে কাছে পেয়ে আবেগে আপ্লুত হয়ে পড়েন উম্মে মুরসেলিনা। মা মেয়েকে বুকে টেনে নেন, মাকে বুকে জড়িয়ে ধরে হৃদয় শান্ত করেন মেয়ে। এ সময় বিমানবন্দরে হাজির ছিলেন পরিবারের অন্যান্য সদস্যরা। তখন তাদের মধ্যে পুনর্মিলনী আনন্দ ছড়িয়ে পড়ে। উম্মে মুরসেলিনা বলেন, একটা কষ্ট ছিল, মা না থাকলে কত দুঃখ কষ্টের কথা বলা যায় না। অবশেষে মেয়ে ফিরে পেলেন তার মাকে। 5 দশক আগের সব কথা মনে নেই দেশে ফেরা চমনারার, তবে নারী ছেঁড়া ধনকে বুকে পাওয়ার অনুভূতির প্রকাশ ছিল অশ্রুসজল চোখে। 1971-এ মহান মুক্তিযুদ্ধের সময় বিমানবাহিনীর তৎকালীন কর্মকর্তা এস এম মুসলিম
স্ত্রী ও দুই কন্যা সহ আশ্রয় নিয়েছিলেন ভারতের একটি শরণার্থী শিবিরে, যেখান থেকে হারিয়ে যায় তার স্ত্রী চমনারা। বহু বছর ধরে খোঁজাখুঁজির পরেও সন্ধান মেলেনি তার। এরপর দুই মেয়ে নিয়ে স্বাধীন বাংলাদেশে ফিরে আসেন এস এম মুসলিম। বহু বছর পর ফেসবুকে উম্মে মুরসেলিনদের ছোটবেলার ছবি পোস্ট করেন তার মেয়ে জামাই জাহিদ হোসেন। খোঁজ করতে থাকেন হারিয়ে যাওয়া শাশুড়িকে। এটি দেখে সেই ছবি পাকিস্তানের বিভিন্ন পেজ ও গ্রুপে পোস্ট দেন দেশটির বিখ্যাত কন্টেন্ট ক্রিয়েটর ওয়ালিউল্লাহ মারুফ। সেই সূত্রে 2022 সালে সন্ধান মেলে চমনারার। ছোটবেলার ছবিটির সুবাদী মেয়েকে চিনতে পারেন চমনারা। সোশ্যাল মিডিয়ার কল্যাণে মাকে খুঁজে পাওয়ার সেই গল্প ফলাও করে প্রচার করে পাকিস্তানের বিভিন্ন গণমাধ্যম। পরাধীন দেশে স্বামীকে হারিয়েছিলেন, আজ সেই বাংলাদেশ স্বাধীন হয়েছে। স্বাধীন দেশে চমনারা ফিরে পেয়েছেন সন্তান পরিজন, শুধু পাশে নেই হাতে হাত ধরে চলা সেই স্বামী। মোহাম্মদ সোহাগ বিশ্বাস, এটিএন নিউজ, ঢাকা। ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है, बहुत ज्यादा जज्बाती किस्म के मनाजिर। 53 साल के बाद माँ और बेटी जब मिली आपस में तो हर किसी की आंखों में आंसू आ गए, हर किसी की आंख जो है भर आई। इतना लंबा अरसा माँ से जुदाई, ये एक बहुत बहुत ज़्यादा तल्ख चीज़ है कि आपको आप अपने किसी प्यारे से बिछड़ जाएं और आप इतने लंबे अरसे के बाद जब उससे रीयूनाइट हों तो आपके क्या जज्बात होंगे। इस वीडियो को देख के आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो बहुत बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा और इमोशनल भी, मुझे भी लाइक गूस पंप्स जो हैं आए इनको देख के। और ये माँ जो हैं ये पाकिस्तान में थी और यहाँ इन्होंने स्टोरी बताई कि 1971 के टाइम पे महाजर हिंदुस्तान में महाजर कैंप में ये मुकीम थे, जहाँ से ये वहाँ से गुम हो गई और फिर ये किस तरह जो है ना पाकिस्तान में पहुंची हैं। अब वहाँ तब से ही जो है ना अपनी फैमिली से बिछड़ी हुई थी और फाइनली जब फेसबुक पे उन्होंने डिफरेंट ग्रुप्स में अपनी बचपन की तस्वीरें शेयर की और इन लोगों ने भी इन तस्वीरों को जब रीच आउट किया और फिर इनको पता चला कि अच्छा इनकी बेटी जो है वो इनको ढूँढ रही हैं, तो फाइनली इन तक भी ये जो मैसेज है उनका पहुंचा। क्योंकि इन्होंने काफ़ी सारे ग्रुप्स में जो है पोस्ट लगाई थी, जो बचपन की अपनी पिक्चर्स थी वो शेयर की थी, तो माँ ने अपनी बेटी को पहचाना और फाइनली जो है वो बांग्लादेश में पहुंची है। और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि वो लोग, वो फैमिलीज़, बड़ी तादाद में फैमिलीज़ जो स्टिल जो है एक दूसरे को खो चुके हैं, अपने प्यारों को खो चुके हैं, वो वापस रीयूनाइट हों। यहाँ पे फेसबुक ने यार बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया हुआ है कि काफ़ी सारे ग्रुप्स हैं फेसबुक पे बने हुए जहाँ पे आप ऐड हो के अपने किसी भी प्यारे के बारे में कोई इंफॉर्मेशन या किसी को आप ढूंढ रहे हैं तो आप वहाँ पर अपनी जो पोस्ट है वो लगा सकते हैं, तो उससे आपको काफ़ी हेल्प हो जाती है। तो ये वजह है कि इनको भी काफ़ी हेल्प मिली और फाइनली जो है अपनी बेटी से मिल सकी हैं। आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लाजमी बताएं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लास्ट में लाइक करें, शेयर करें। आई विल सी यू टिल देन, टेक केयर, हाफिज़, बाय बाय।